আর এবার যে গুরুত্বপূর্ণ খবরের দিকে নজর রাখব জম্মু কাশ্মীর সফরে প্রতিরক্ষামন্ত্রী রাজনাথ সিং সেনাদের সঙ্গে বৈঠক করবেন প্রতিরক্ষামন্ত্রী এই মুহূর্তে সবচেয়ে বড় খবর দেশপতিবার জম্মু কাশ্মীর সফরে যাচ্ছেন ভারতের প্রতিরক্ষামন্ত্রী রাজনাথ সিং অপারেশন সিঁদুরের পর এই প্রথম জম্মু যাচ্ছেন প্রতিরক্ষামন্ত্রী এই সফরের উদ্দেশ্য হলো সীমান্ত এলাকায় নিরাপত্তা পরিস্থিতি পর্যালোচনা করা সূত্রের খবর রাজনাথ সিং শ্রীনগরের সেনা ও বিমান কাহিনী বিমান বাহিনী ঘাঁটি পরিদর্শন করবেন এবং সেনাদের সঙ্গে সাক্ষাৎ করবেন পাশাপাশি তিনি নিয়ন্ত্রণ রেখার কাছাকাছি এলাকায় বসবাসকারী মানুষের সঙ্গেও সাক্ষাৎ করবেন এ বিষয়ে আমরা বিস্তারিত কথা বলবো এই মুহূর্তে আমার সঙ্গে টেলিফোন লাইনে রয়েছেন আমাদের প্রতিনিধি জম্মু কাশ্মীর থেকে আদিল আদিল জম্মু কাশ্মীর ছফর মে प्रतिरक्षा मंत्री राजनाथ सिंह क्या जानकारी मिल रहा है बिल्कुल जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि ऑपरेशन सिंदूर के बाद पहली बार जो है डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जम्मू कश्मीर के मुख्य दवाओं दुण का दौरा करेंगे सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है पहले वो खोजी छावी जाएंगे वहाँ पर सेना के जो अधिकारी है वहाँ से उन, उनके साथ मीटिंग करेंगे और जिस तरीके से हमने देखा था की जो पहलगाम में अटैक हुआ था उसके बाद पहली दफा जो है राजनाथ सिंह जम्मू कश्मीर के दौरे पर आ रहे हैं और ये भी सूत्र के हवाले से खबर आ रही है कि जो लाइन ऑफ कंट्रोल के कुछ जम्मू के इलाके हैं जहाँ पर ये नुकसान हुआ था तो वहाँ तो वह कम्यून को ये देखने को मिल सकता है कि अफेक्टेड फैमरे उनके साथ भी वो मुलाकात करेंगे और इस वक्त जम्मू कश्मीर के अंदर जो है सिक्योरिटी के हवाले से अच्छे खास इंतजाम किए गए हैं खासकर इसकी विजिट को मद्देनजर रस्ते में राजनाथ सिंह आज यहाँ दौरा करेंगे और उनके हमरा के आर्मी चीफ भी रहेंगे और जिस तरीके से मैंने कहा कि अभी भी आ, शायद वो दुनिया से निकल चुके हैं जम्मू कश्मीर के दौरे पर और ये दौरा जो है काफी अहम माना जाता है खासकर जिस तरीके से हमने देखा था चाहे सीज फायर का एग्रीमेंट हुआ था दोनों मुल्कों के दरमियान या जिस तरीके से पहलगाम का अटेक हुआ था या उसके बाद हम देख सकते हैं कि जिस तरीके पिछले दो दिनों से लगातार साउथ कश्मीर के अंदर अलग अलग जगह पर जो इनकाउंटर रह हुए थे और सिक्योरिटी के हवाले से बड़ा अहम जो है ये विजिट रहेगा और कहीं ना कहीं जितने भी यहाँ के एजेंसी के बड़े बड़े अधिकारी है टायर की बात करेंगे जितने भी सेना के बड़े बड़े अफसर वो भी इसके हमरा रहेंगे और खासी अहमियत जो इस दौरे को दी गई है और कहीं ना कहीं पहले वो जुम्मू आएंगे उसके बाद देख ये देखना होगा कि मीटिंग करने के बाद शायद वो यहाँ की जो है सचिव फैमिली उनके साथ भी मुलाकात कर सकते हैं और आ, लगातार जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि नटर्स के खिलाफ जो जम्मू कश्मीर के अंदर जो ऑपरेशन चलाया जा रहा है न सिर्फ पाकिस्तान की तरफ से जो चीज पर वायोलेशन की गई थी, थी या पहलगाम का जो अटैक हुआ था उसके बाद हम देख सकते हैं कि पहला दौरा जो है राजनाथ सिंह का यहाँ पर है और खासा ये खासा अहम रहेगा ये दौरा और इससे पूरी सिक्योरिटी सिचुएशन के साथ साथ अफेक्टेड फैमिली के साथ भी वो मुलाकात कर सकते हैं वही सुबह से हम देख रहे हैं कि सिक्योरिटी के पहरे जो है वो बढ़ा दिए गए हैं जगह जगह पर तलाशी अभियान चलाया जा रहा है किसी भी गाड़ी को आवाजाही के लिए इन्हें बाजट और तो जम्मू कश्मीर पुलिस की तरफ ऐसी रोका जा रहा है और वहाँ पर बाजट और तो तलाशी अभियान करने के बाद इन्हें इन मकामा की तरफ यह रुक करना दिया जा रहा है और ये एक अहम दौरा रहेगा डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से क्या कुछ इस हवाले से सिक्योरिटी के रिलेटेड इंस्ट्रक्शन दी जाएगी ये खास देखना होगा क्योंकि जो तनाव पिछले कई दिनों से पूरे मुल्क के साथ साथ जम्मू कश्मीर के मुख्त बराजी में देखने को मिल रहा था और इस हवाले से आगे सिक्योरिटी के लिहाज से क्या कुछ रणनीति अपनाई जाएगी ये अहम रहेगा इस दौरे के हवाले से जी धन्यवाद आदिल जम्मू काश्मीर सफरे भारत प्रतरक्षा मंत्री राजनाथ सिंह अपारेशन सिंदूर पर प्रथम जम्मू जा প্রতিরক্ষা মন্ত্রী এই সফরের উদ্দেশ্য সীমান্ত এলাকায় নিরাপত্তা পরিস্থিতি পর্যালোচনা করা জানা যাচ্ছে রাজনাথ সিং শ্রীনগরের সেনা ও ঘাঁটি বিমান বাহিনী ঘাঁটি পরিদর্শন করবেন এবং সেনাদের সঙ্গেও সাক্ষাৎ করবেন পাশাপাশি তিনি নিয়ন্ত্রণ রেখার কাছাকাছি এলাকায় বসবাসকারী মানুষের সঙ্গেও সাক্ষাৎ করবেন